हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पापाजी टेक न्यूज़। सो गाइस, आज हम बात करेंगे ओप्पो A3X 5G फ़ोन के बारे में। तो देन दोस्तों, आज का टॉपिक होने वाला है हम अपने फ़ोन में टैप साउंड कैसे बंद करें। देन दोस्तों, हमारे फ़ोन में टैप साउंड, हम जिस भी चीज़ को टैप करते हैं तो हमें एक साउंड आने लगता है। तो देन उस साउंड को हम कैसे बंद करेंगे, तो आज की वीडियो में हम बताएंगे आपको। तो वीडियो पे बने रहिएगा, और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। सेटिंग ओपन करेंगे। देन दोस्तों, सेटिंग ओपन करने के बाद हमें यहाँ पे जैसे कि साउंड एंड वाइब्रेशन वाला ऑप्शन शो होता है, तो देन इसे टैप करना है। देन टैप करने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे। देन उसे हमें यहाँ पे मोर साउंड वाला ऑप्शन शो होता है, तो देन इसे आपको टैप कर देना है। देन टैप करने के बाद हमें यहाँ कुछ ऑप्शन शो होते हैं, तो हमें सबसे नीचे का ऑप्शन शो होता है टैप साउंड वाला। तो देन हमें इस टैप साउंड को बंद कर देना है। जैसे ही हम इस बटन को ऑफ करेंगे तो हमारा टैप साउंड आप देख पा रहे हैं कि बंद हो चुका है। तो दोस्तों, इसी प्रकार से आप अपने फ़ोन में टैप साउंड प्रॉब्लम सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो बेटर लगी हो। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।